हेलो बच्चों, आज हम सीखेंगे 20 सी एनिमल्स नेम यानी कि 20 समुद्री जानवरों के नाम। ये है ऑक्टोपस। ऑक्टोपस मीन्स क्या होता है? ऑक्टोपस। नेक्स्ट है स्टारफिश। स्टारफिश मीन्स क्या होता है? समुद्री तारा। नेक्स्ट है जेलीफिश। जेलीफिश मीन्स क्या होता है? जेलीफिश। नेक्स्ट है सी हॉर्स। सी हॉर्स मीन्स क्या होता है? समुद्री घोड़ा। नेक्स्ट है क्रैब। क्रैब मीन्स क्या होता है? केकड़ा। नेक्स्ट है लॉबस्टर। लॉबस्टर मीन्स क्या होता है? झींगा मछली। नेक्स्ट है डॉल्फिन। डॉल्फिन मीन्स क्या होता है? डॉल्फिन। नेक्स्ट है व्हेल। व्हेल मीन्स क्या होता है? व्हेल। नेक्स्ट है शार्क। शार्क मीन्स क्या होता है? शार्क। नेक्स्ट है सी टर्टल। सी टर्टल मीन्स क्या होता है? समुद्री कछुआ। नेक्स्ट है स्क्विड। स्क्विड मीन्स क्या होता है? समुद्री झींगा। नेक्स्ट है ईल। ईल मीन्स क्या होता है? समुद्री सांप। नेक्स्ट है क्लॉन फिश। क्लॉन फिश मीन्स क्या होता है? जोकर मछली। नेक्स्ट है मैंटा रे। मैंटा रे मीन्स क्या होता है? समुद्री पतंग। नेक्स्ट है कोरल। कोरल मीन्स क्या होता है? परवाल। नेक्स्ट है सी अर्चिन। सी अर्चिन मीन्स क्या होता है? समुद्री कांटा। नेक्स्ट है स्वॉर्ड फिश। स्वॉर्ड फिश मीन्स क्या होता है? तलवार मछली। नेक्स्ट है सील। सील मीन्स क्या होता है? सील। नेक्स्ट है पेंगुइन। पेंगुइन मीन्स क्या होता है? पेंगुइन। नेक्स्ट है प्रॉन। प्रॉन मीन्स क्या होता है? झींगा।